हेलो गाइस, तो ये है हमारा छोटा बउआ। बउआ कथी कथी खाला? पनीर चावल। पनीर चावल खाए हैं। वाह। और कथी खाला बुआ? आम। आमू खाला? अच्छा, पीछे आम ही दिख रहा है आपका। वाह गाइस, देखिए इधर भी आम ही पड़ा है। हैं, 2 टोकरी आम भी पड़ा है पहले से ना। तो चलिए, कैसा लगा बुआ खाने में? मजा आ गया। वाह वाह दोस्तों, मेरे बउआ को मजा आ गया। चलिए, थैंक यू।